हाँ तो हेलो गाइज़, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइज़ हम लोग आज के वीडियो में फर्स्ट लेयर बनाना सिखाएंगे। तो गाइज़ मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को प्लस बनाना सिखा दिया है, तो मैं अभी इस वीडियो में आप लोगों को फर्स्ट लेयर बनाना सिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़ अगर आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, प्लीज़ मुझे फॉलो कर देना। तो चलिए मैं सबसे पहले प्लस बना लेता हूँ। गाइस अगर आप लोगों को प्लस बनाना नहीं आता तो आप लोग मेरी पिछली वीडियो देख सकते हो, मैंने उस वीडियो में आप लोग को प्लस बनाना सिखा दिया है। चलिए इस वीडियो में हम लोग फर्स्ट लेयर बनाना सीखते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है, आप लोग को कॉर्नर ढूंढने हैं। तो देखिए अभी मुझे यहाँ पे कॉर्नर ढूंढना है। देखिए ये कौन सा ऑरेंज कलर, ब्लू कलर और वाइट कलर का मुझे कॉर्नर ढूंढना है। तो चलिए मैं ढूंढता हूँ क्यूब में। ये देखिए यहाँ पे। सो गाइस मुझे कॉर्नर मिल गया है। तो ये देखिए कॉर्नर मिल गया है। तो अभी मैं सबसे पहले क्या करूँगा, ये देखिए अभी कॉर्नर मुझे यहाँ पे बिठाना है। तो देखिए मैं इसको यहाँ पे ऐसा बिठा दूँगा। ये देखिए ये बैठ गया। लेकिन गाइस आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों को इसको ऐसा बिठाना पड़ेगा। ये देखिए राइट ऐसा हो जाएगा। तो आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे बिठा देना है। तो आप लोगों ने बिठा दिया ना, तो अभी आप लोगों को इसको फिर से ऊपर निकालना है। ये देखिए ऐसा ऊपर निकाल लिया। अभी ये तो आप लोग डायरेक्ट, अभी से आप लोग डायरेक्ट बैठा सकते हैं। देखिए अभी यहाँ पे बैठने वाला है। इसको ऐसा करके देखिए यहाँ पे बैठा दिया। तो गाइस ये देखिए अभी यहाँ पे बैठ गए। सो गाइस ये देखिए यहाँ पे बैठ गए। अभी मैं आप लोगों को ये कॉर्नर एक साथ दोनों कॉर्नर बैठाना भी सिखाऊंगा। ये देखिए अभी ऐसा मैंने इसको ऊपर निकाल दिया है। तो आप ये देखिए फिर से बैठ गया। अगर गाइस आप लोगों को ऐसा F12 सीखना है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आप लोगों को F12 सिखा दूंगा। तो गाइस अभी देखना है, देखिए मुझे इस कॉर्नर पे यहाँ पे एक कॉर्नर बैठाना है। देखिए ग्रीन और ऑरेंज कलर है। देखिए ऑरेंज ग्रीन यहाँ पे एक कॉर्नर। तो ये देखिए अभी ये लेफ्ट साइड में है, तो आपको राइट में घुमा के ऐसा ऊपर करके बैठा देना है। देखिए गाइस दो कॉर्नर्स बैठ गए हैं। अभी तीसरा ये ग्रीन और ये रेड कलर। ये देखिए कहाँ पे, ये भी यही पे कॉर्नर है। तो ये तो आप अभी लेफ्ट साइड को है कॉर्नर, आपके लेफ्ट साइड को फेस कर रहा है। देखिए मैं राइट में घुमा के इसको ऐसा बिठा दूँगा। ओके अभी देखिए कहाँ पे है ब्लू और रेड वाला कॉर्नर। ये देखिए यहाँ पे ऊपर है। अगर गाइस आप लोगों को इसको सीधा करना है, मतलब ऊपर है तो आप लोग ऐसा बैठा नहीं सकते ना, तो आप लोगों को सिंपल क्या करना है, इसको ऐसा ऊपर करके 2 टाइम्स इधर घुमाना है और नीचे कर लेना है। तो ये देखिए ये ऐसा आ गया। आप लोग तो ऐसा बैठा ही सकते हैं। ये देखिए ऐसा। सो गाइस आप लोगों को फर्स्ट लेयर समझ में आ गई होगी। तो अगर आप लोगों को सेकंड लेयर सीखनी हो तो आप लोग मुझे कमेंट कर देना, मैं आप लोगों को सेकंड लेयर भी सिखा दूंगा। और अगर आप लोगों को डायरेक्ट F12 सीखनी है, मतलब एक साथ दोनों लेयर, मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये देखिए अभी एक साथ आप लोगों को कॉर्नर और एजेस दोनों एक साथ देखना है। तो ये देखिए अभी यहाँ पे कॉर्नर भी है और यहाँ पे एजेस भी है, तो मैं इसको डायरेक्ट बैठा सकता हूँ। ये देखिए अभी देखिए ऐसा डायरेक्ट, मतलब आप 2 लेयर एक साथ सॉल्व करते हो। अगर आप लोगों को F12 सीखना है तो आप लोग मुझे कमेंट कर देना, मैं आप लोगों को F12 भी सिखा दूँगा। तो गाइस चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।